हेलो फ्रेंड, टेक्निकल किड बन चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। और इस वीडियो में बात कर रहा हूँ कि एसएसडी को हम कैसे इंस्टॉल करेंगे M.2। तो हमें इसको इंस्टॉल करना है, तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये लैपटॉप है लेनोवो का Core i3 10th जनरेशन है। इस पर हमें M.2 को इंस्टॉल करना है। और इसमें आप ये कुछ पार्टीशन देख सकते हैं, यानी कि एसएसडी जो इंस्टॉल है। अभी हम इसमें M.2 को इंस्टॉल करेंगे, राइट। तो हम फटाफट से इसको सेट डाउन करके देन आप देख सकते हैं ये है SATA M.2 SSD, ये वाला हार्ड डिस्क है जो इंस्टॉल करना होगा। कुछ इस तरीके से ये SATA हार्ड डिस्क है M.2। अब लैपटॉप को ओपन करेंगे, फटाफट से ओपन कर लेते हैं। अलग अलग मॉडल के अलग अलग तरीके से रिमूव होते हैं, तो हम इसको ओपन कर लेते हैं फटाफट से। यहाँ पे खोलने पे थोड़ा जैसे फर्स्ट बार खुला होता तो हमें उसको कटर से या थोड़ा पतला स्क्रेच से खोलना पड़ता, जिससे कि लेमिनेशन कुछ होता तो वो तो आसानी हो जाती खोलने में। और हम इसको ओपन कर लेंगे। ओपन कर लिया है। इस लैपटॉप में आप बैटरी भी इंस्टॉल है। ये रहा M.2 स्लॉट SSD इंस्टॉल करने के लिए। एक HSD हार्ड डिस्क है, इसकी जगह पे भी SATA हार्ड डिस्क इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन M.2 का स्लॉट किसी पर नहीं होता है, तो वहाँ पर ये स्थिति पर यूज कर सकते हैं SATA वाला। तो हम ये M.2 इंस्टॉल करेंगे, यहाँ पर कनेक्ट करेंगे और देन इसको इस ग्रुप से कस देंगे, देन पैक कर देंगे हम इसको। और इसके बाद हम इसको ओपन करेंगे और यहाँ चेक करते हैं कि SSD हमें शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो जस्ट ज़्यादातर की सिंपल में आप जब चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको पार्टीशन नहीं देखने वाला है। तो आप मैनेज में जा कर के कुछ इस तरीके से, जैसे कि ये आप देख सकते हैं यहाँ पे SSD आपको शो नहीं हो रहा है। और आप मैनेज में जाके ये देखिए 119 GB जो आपको शो हो रहा है, तो आप इस तरीके से यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। और इसमें आपको एक सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी, डिस्क जीनियस सॉफ्टवेयर। आपको यह इंस्टॉल कर लेना है और यह वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली वहाँ से डिस्क जीनियस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद ये ऑटोमेटिकली माइग्रेट का ऑप्शन होता है, तो माइग्रेट के लिए आप जो है कमांड देंगे तो ये ऑटोमेटिकली प्रोसेस के लिए बोलेगा, तो आपको वहाँ से फिल करने होते हैं। तो फाइनली हमने इंस्टॉल कर लिया है। अब देन हम इसके बायोस सेटिंग में जाएंगे। इंस्टॉल कर लिया है। अब यहाँ पर हम SSD हार्ड डिस्क को फर्स्ट पोजीशन पे सिलेक्ट करेंगे। आप ये देख सकते हैं सेकंड पोजीशन पर कंसिस्टेंट M.2 है, इसको फर्स्ट पर लेके जाना होगा जिस पे हमें ऑपरेट करना है। तो यहाँ पे नीचे दे रखा होता है F5 और F6, किसी किसी पर प्लस और माइनस रहता है, तो हम F5 प्रेस करेंगे, देन कंसिस्टेंट F.2 और देन F10 प्रेस करेंगे। F10 यानी सेव कर देंगे और देन इंटर प्रेस करेंगे।
एस, और इसके बाद आपका जो SSD पर OS ऑपरेटिंग होने लगा है। सो ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर लें। सो थैंक यू, जय हिंद।